हेलो फ्रेंड्स, आपके लिए फिर से हमने एक नया वाटरफॉल ढूंढा है, झोरझोरा वाटरफॉल, जो कि छत्तीसगढ़ के जांजगीर जिला में स्थित है, ग्राम पंचायत धनपुर के गुड़वा में। काफ़ी सुंदर और मनमोहक वाटरफॉल है, तो आइए देखिए ये वाटरफॉल का नज़ारा। हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम आ गए हैं जांजगीर जिला के नगरदा के पास। नगरदा से 1.5 किलोमीटर दूर में ये जो आपको उत्तर दिखा रहे हैं वाटरफॉल, इसका नाम है झोरझोरा वाटरफॉल। आप आइए, काफ़ी मज़ा आता है।